एंटीटस डीएक्स सिरप ये एक एंटीटस मेडिसिन है जो सूखी खांसी के लिए आमतौर पर इसको यूज किया जाता है। डॉक्टर के द्वारा ये प्रिस्क्राइब किया जाता है। इसके अंदर जो मेन सॉल्ट जो होते हैं वो डेक्स्ट्रोमिथोक्सान एंड फिनाइलेफ्रिन और क्लोरफेनिरामाइन मैलेट होता है, जो अपने जो खांसी होती है उसको ये कम करता है। तो ये आपको 100 ml की ये बॉटल है, 110 रुपये में आपको कोई भी मेडिकल स्टोर में मिल जाएगी। इसको एस्टिविस फार्मास्यूटिकल नाम की एक कंपनी ने इसको बनाया है। ये ब्लूबेरी फ्लेवर के अंदर ये अवेलेबल है। तो बहुत अच्छी एक सूखी खांसी के लिए ये मेडिसिन है, आप इसको यूज कर सकते हो खांसी के लिए।